आपने कभी सोचा है कि एक उड़ते हुए प्लेन के जस्ट सामने कोई ज्वालामुखी फट जाए तो क्या होगा? कुछ ऐसा ही सन 1982 में देखने को मिला, जब एक बोइंग 747 के जस्ट सामने एक वोल्केनो फट गया, जिससे काफी बड़ा राख और धूल का बादल बन गया। और चूंकि यह नॉर्मल क्लाउड से अलग होता है, इसीलिए यह रडार पर भी नहीं दिखता। जब इसकी राख प्लेन के इंजन में जाती है तो राख और धूल पिघलकर ग्लास में बदल जाती है, जिसकी वजह से एक एक करके प्लेन के सारे इंजन बंद हो जाते हैं और प्लेन सीधा 37,000 फीट की ऊंचाई से नीचे आने लगता है। और इस पर मौजूद सभी यात्री आखिरी बार अपने परिवार वालों को याद करते हैं। उन्हें लगता है कि अब बचना मुमकिन नहीं, लेकिन तभी जैसे ही प्लेन राख के बादल से बाहर आता है, इंजन में जमा कांच टूटकर हट जाते हैं, जिससे पायलट दोबारा चारों इंजन को चालू करने में सफल हो जाते हैं और प्लेन सुरक्षित लैंड कर जाता है।